हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो अभी मेरा फर्स्ट एमटी तो मतलब दिव्यांशु भाई का एमटी तो अभी सही नहीं हुआ, तब तक दूसरी एमटी ब्लैक वाली भी एमटी ख़राब हो चुकी है। और हम यामाहा के शोरूम पे आए हैं अभी, और बाइक अभी हम चेक कराते हैं और देखते हैं क्या होता है। और बाइक का आवाज़ भी आपको सुनाएंगे, बड़ी गंदी आवाज़ है। और अभी हम लोग इधर ही हैं और चेक करा के। ये रही यामाहा शोरूम और ये रही यामाहा R15। भाई बहुत प्यारी लग रही है, दोनों प्यारी लग रहे हैं सब। तो चलिए अब देखते हैं हम लोग के बाइक में क्या हुआ है और कितना गंदा आवाज़ है। भैया लगा के अभी इसको चेक कर रहे हैं। ये रही बाइक के ऊपर, भैया सही करेंगे। एक प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हुआ है तब तक दूसरा प्रॉब्लम आ गया। हम सोचे थे एक एमटी अभी तो उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगी, तब तक दूसरी एमटी से काम चला रहे हैं, लेकिन आज इसकी भी हालत बहुत ख़राब हो गई है। ये रही बाइक, भैया भी सही कर रहे हैं उसको। गाइस, अभी मेरा दिन बहुत ख़राब चल रहा है, इसलिए राइड भी नहीं कर रहे हैं, छोड़ दिए अभी। एक प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हो गया, फिर दूसरा प्रॉब्लम भी चालू हो गया और हम लोग का दिन बहुत ही ज़्यादा ख़राब चल रही है। तो अभी इसकी इंजन पॉट खुल रही है, देखा जाए इसमें क्या खराबी है। तो भाई आज हम लोग को जाना था दोस्त के बर्थडे में और इसकी भी हालत ख़राब हो गई। लुल्लू पंजू को, यह लुल्लू पंजू। तो भाई आज हम अपनी एमटी को नहीं बनाएंगे अपने हाथ से। आप लोग देख सकते हैं क्या क्या टूटा है, सारा टूट के ख़त्म हो चुका है। हम खुद अपनी एमटी बनाएंगे। भाई हमको तो एक नट भी खोलने नहीं आता है, कौन सा नट खोलेगा क्या होगा। भाई कौन सा नट खोले, कुछ पता नहीं है भाई। आप लोग जरूर बताएं हम इसमें से कौन सा नट खोले कि ये बाइक सही हो गया, जल्दी से जल्द। अल्लाह भाई, अल्लाह इधर ये देखा, इसको खोलेंगे भाई, इसको ये खोलेंगे। ये नट सही है मेरे लिए, इसको मैं अभी खोलता हूँ। खोल के मैं खुद अपनी बाइक सही करूँगा और देखते हैं क्या होता है, सही हो जाएगा कि नहीं। भाई ये ही बोल्ट है, जो तीनों बोल्ट टूटा हुआ है इस वाले एमटी में। ये रहा बोल्ट, फिर ये स्प्रिंग भी ख़त्म हो चुका है इसकी का भी हो चुका है। ये दिव्यांशु भाई को पैर में लगा है और मेरे को हाथ में और पैर में लगा था, लेकिन अभी फ़िलहाल ये वहाँ के शोरूम पे हैं। एमटी के बात करने आए हम लोग, और एक और भाई थे, उनका भी एक्सीडेंट हो चुका है। अभी हमारे भाई का भी एक्सीडेंट हो चुका था, तो कुछ ज़्यादा क्रैशें इसमें भी आई हैं। तो इनका भी अभी एक्सीडेंट हो गया और शोरूम पे आए हैं ये सही कराने। तो भाई अभी हम लोग का दिन बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहा है।